आनंद, आप तक आवाज पहुंच रही है? जी देखिए, बिल्कुल मेरे पास आवाज पहुंच रही है ना। मेरे पड़ोसी हैं और यहाँ पर उनको भी बहुत सारे झटके महसूस हुए थे। उनकी फैमिली से बच्चे बाहर आ गए थे। वो आपको खुद बताएंगे कि आंखों का हाल क्या था। आप बताइए। अभी जब मैं भी सोया हुआ था अपने बेड पे और पूरा बेड जो है हिलने लगा और ऊपर मैंने देखा तो फैन भी हिल रहा था और जो जो है वो भी हिल रहा था। और फिर मैं अपने बच्चे